Today we are considering partnership financial statement or partnership final accounts. Partnership final accounts. In this we are going to prepare income statement, appropriation, current account, and statement of financial position. Look here, I already have the format of income statement of financial position. Look at the equity part. We will be having capital accounts of partners and current accounts of partners. Instead of capital, add net profit, less drawing. जब हम sole trader करते थे तो हम यहाँ क्या लिखते थे? Capital, add net profit and less drawings. अब इनकी जगह हम क्या लिखते हैं? Capital accounts and current account of the partners. This is the main difference in statement of financial position. Main difference in statement of financial position. In the capital part, we mention capital account and current account of the partners. After income statement, calculating profit or loss, we are supposed to make appropriation account of the partners of the business and partners current account. Partners current account. Have a look at the question. Here we have the question. Question number 4, practice question. Zishan and Malik are two partners. They are sharing profit or loss equally. Interest on capital 5%, 8%, and interest on drawing 5%. Salaries are 12 and 8. You already have sare items given in. Let me make the appropriation account. Appropriation account starts from profit or loss, which is we are not having it right now. Profit or loss for the year. After that, interest on capital, which is 8%. Calculators kindly calculate for Zishan and for Malik 8% on their capital. 8% on their capital. Calculators, 8,000. And 4,000. These are the interest on capital values. 8,000 for Z, 4,000 for M. That is total 12,000 R to be subtracted from the profit. Profit to niklega baad mein jab income statement banegi. Main sirf appropriation ki calculations karwa raha hu. और क्या है इसके अंदर सर? इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग 5%. कैलकुलेटर्स, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग एट द रेट ऑफ 5%, दैट इज 750 एंड 500. 750 एंड 500. लेट मी पुट द इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग 750 एंड 500. Interest on drawing. For Z and for M, 750 and 500, they are to be added in the profit. Next is partner salaries. So the salaries of the partner Z and M are 12,000 and 8,000. Have you seen it? 12,000 and 8,000. 20,000, they are to be subtracted from the profit. इसे हम calculate करते हैं तो हमारे पास आता है residual profit, जो जाहिर है अभी नहीं आ सकता क्योंकि हमारे पास profit ही अभी नहीं है. इसके बाद हम करते हैं share as per ratio. और वो रेशो हमारे पास क्या है?
1:1 इक्वली है 1/2 एंड 1/2 इंशाल्लाह जब वैल्यूज आएगी तो हम करेंगे राइट। आइए क्वेश्चन पे चलते हैं। इनकम स्टेटमेंट का पूरा फॉर्मेट हमारे पास दिया हुआ है और ये रही एडजस्टमेंट हमारे सामने। द फर्स्ट एडजस्टमेंट इज क्लोजिंग इन्वेंट्री। आपको पता है क्लोजिंग इन्वेंट्री दोनों इनकम स्टेटमेंट और स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन में जाती है। दिस इज 68,000 यहां से माइनस भी होगा और यहां पर करंट एसेट में आ जाएगा 68,000। इसके बाद हम आगे जाएंगे नेक्स्ट एडजस्टमेंट की तरफ। परचेज इनवॉइसेस 3,000 विच आर ऑलरेडी इंक्लूडेड बट हैड नॉट बीन रिकॉर्डेड इन द बुक्स। परचेज इनवॉइस क्या मतलब? ये वो परचेजेस हैं जिसकी पेमेंट अभी तक नहीं हुई। परचेज में एड भी होगा और पेबल में एड भी होगा 3,000। परचेजेस में भी एड होगा 3,000 टू बी एडेड इन परचेजेस एंड 3,000 टू बी एडेड इन ट्रेड पेबल्स। They are simply purchases which are not yet included. Invoice है अभी तक रिकॉर्ड ही नहीं हुई ना दोनों तक। Every transaction affects twice. तो ये दोनों जगह रिकॉर्ड नहीं हुआ था 3,000. Staff salaries owing 900. स्टाफ सैलरीज यहां पर नया टाइटल आएगा स्टाफ सैलरीज और उसमें ऐड होगा 900 इसमें हम ऐड करेंगे और 900 हम अदर पेबल में भी ऐड करेंगे। एक से ज्यादा अदर पेबल्स हो सकते हैं। नेक्स्ट एडजस्टमेंट रेट्स इन एडवांस 200 rates in advance 200 to be subtracted and current assets. ये भी एक से ज्यादा हो सकते हैं इसलिए एहतियातन सर ब्रैकेट में लिख रहे हैं। अगर कोई नहीं हुआ तो डायरेक्ट वहां भी लिख देंगे। नेक्स्ट अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट इंक्रीज 2,2400 2,400 रुपए हो गया। पहले क्या था सर ये 2,400 कहाँ आता है? 2,400 डायरेक्ट यहां आता है। टोटल अमाउंट स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन में जाती है। कीप इट क्लियर। टोटल अमाउंट स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन में जाती है और डिफरेंस जाता है इनकम स्टेटमेंट में। देखिए पुराना वाला क्या था? पुराना वाला प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट या अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट क्या था? 2000। अब कितना हो गया? 2400 इंक्रीज बाय 400। इट्स एन एक्सपेंस। इट इज एन प्रोविजन। बढ़ता है तो एक्सपेंस। इंक्रीज इन अलाउंस या इंक्रीज इन प्रोविजन स्ट्रेट अवे हमारा क्या है? एक्सपेंस है। पहले 2000 था अभी 2400 हो गया। प्रोविजन बढ़ गया है 400 से तो ये 400 हमारा एक्सपेंस है और 2400 सीधा सीधा एसेट में से माइनस होगा प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट में से। नेक्स्ट पॉइंट नेक्स्ट एडजस्टमेंट गुड्स विड्रॉन बाय पार्टनर फॉर हिज प्राइवेट यूज ड्राइंग्स में ऐड होगा परचेजेस में से माइनस। ड्राइंग्स में ऐड होगा परचेज में से माइनस होगा। पॉइंट नंबर 6 500 and 630 No interest is to be charged on these drawings. इन पे इंटरेस्ट मत लगाना। 500 and 630 are to be subtracted from purchases. Is it agreed? 3,000 हम ऐड कर रहे हैं 3,000 हम इसमें ऐड कर रहे हैं लेकिन 500 और 630 इसमें से क्या करेंगे? माइनस परचेज में से। ये वो गुड्स हैं जो ओनर ले गया।
3000 के तो गुड्स आए थे बेटा, परचेस थे तो ऐड हो रहा था, परचेजेस तो ऐड हो रही थी, आई थी, और ड्रॉइंग्स ले गया ओनर, तो माइनस होंगी, परचेज में से ही माइनस होंगी. प्रोविजन इज बी मेड फॉर डेप्रिसिएशन 10% ऑफ फिक्स्चर्स एंड फिटिंग्स. निकालिए 10% ऑफ फिक्स्चर्स एंड फिटिंग. लुक एट द फिक्स्चर्स एंड फिटिंग्स. फिक्स्चर्स एंड फिटिंग्स, हियर वी हैव फिक्स्चर्स, अप्लाई 10%, 1500. व्हाट वाज द प्रीवियस? We have it, the previous one. The total provision 4500. याद आ रहा है सबको? इस साल का एक्सपेंस इनकम स्टेटमेंट में जाएगा, डेप्रिसिएशन ऑफ फिक्स्चर्स ये एक्सपेंस में जाएगा, लेकिन टोटल अमाउंट स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन में से माइनस होगी. फिक्स्चर्स एंड फिटिंग्स पूरा नाम है इसका. टोटल अमाउंट यहां से माइनस होती है, यहां पर होता है कॉस्ट ऑफ द एसेट, यहां होता है टोटल डेप्रिसिएशन ऑफ द एसेट, और हमें स्टेटमेंट में क्या चाहिए होती है? नेट बुक वैल्यू चाहिए होती है. हर आइटम इसमें आपको क्लियर होना चाहिए, कोई डाउट ना रहे किसी को भी. We have done with the depreciation. Now commission due 1300. Commission is a revenue or expense for this question? It should have been mentioned here. Commission should be received, due, or is it earning or dues? It's an income. Yes, here we have an income. Commission income. Due का मतलब क्या है सर? Add होगा. Due का मतलब है इसके अंदर add होगा. कितनी अमाउंट थी सर? 1300 ड्यू है, 1300 इसमें ऐड हो जाएगा. और 1300 कहां जाएगा? 10,000 हमारी इनकम बन जाएगा, कमीशन इनकम. और 1300, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू माई लव. 1300 ये कमीशन इनकम है, पैसे आने हैं, आई नहीं है, ड्यू है, ये पैसे आना अभी बाकी है, रिसीवेबल है ये हमारा रिसीवेबल है. तो टोटल रिसीवेबल सारी एडजस्टमेंट्स के बाद 1500 होगा. ये एक ही ड्यूज था, 900 हो जाएगा. आइए अब मैं वन बाय वन क्वेश्चन की ट्रांजेक्शंस पुट करना शुरू कर रहा हूं. वी हैव डन ऑल द एडजस्टमेंट्स, वी हैव डन ऑल द एडजस्टमेंट्स. नाउ अब वन बाय वन हम क्वेश्चन पुट कर रहे हैं. कैपिटल 1,50,000, कैपिटल ऑफ जेड एंड कैपिटल ऑफ एम सीधा सीधा कहां जाएगा? कैपिटल में. कैपिटल अकाउंट, कैपिटल बैलेंसेस कैपिटल में चले जाएंगे. इसके बाद करंट अकाउंट आ रहे हैं, 2000 क्रेडिट पर, 600 डेबिट पर. 2000, लुक हियर द करंट अकाउंट ऑफ पार्टनर्स, बैलेंस ब्रॉट डाउन किसी भी तरफ हो सकता है. लुक एट द क्वेश्चन केयरफुली. बैलेंस ब्रॉट डाउन किसी तरफ भी हो सकता है. फिलहाल इस क्वेश्चन में 2000 जेड का क्रेडिट पर है और मलिक का 600 डेबिट पर है. एग्रीड? कहीं भी हो सकता है. कीप इट वेरी क्लियर. पार्टनर का बैलेंस बिजनेस की तरफ भी हो सकता है, बिजनेस का बैलेंस पार्टनर की तरफ भी हो सकता है. किसी साल किसी पार्टनर ने एक्सेस ड्रॉ कर लिया, एक्सेस ड्रॉइंग कर ली, जिसकी वजह से वो नेगेटिव बैलेंस डेबिट पे आ जाता है. करंट अकाउंट की पॉजिटिव साइड क्रेडिट होती है, नेगेटिव साइड डेबिट होती है. इसकी नेचर जस्ट लाइक कैपिटल होती है. द नेचर ऑफ करंट अकाउंट इज जस्ट लाइक द कैपिटल अकाउंट. बढ़ता है तो क्रेडिट, कम होता है तो डेबिट. फॉर्मेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्रेडिट, सैलरीज क्रेडिट,
प्रॉफिट क्रेडिट, जो कुछ पार्टनर को मिलता है वो सब करंट अकाउंट में क्रेडिट, और जो चार्ज होता है या वो खुद निकालता है डेबिट. दिस इज अ फॉर्मेट ऑफ अ करंट अकाउंट. द क्रेडिट डाउन कुड बी आइदर साइड हियर और हियर. सिमिलरली बता चुका हूं, ब्रॉड डाउन यहां भी हो सकता है और यहां भी हो सकता है. वो इंशाल्लाह हम जब प्रॉफिट आएगा तो पता चलेगा. जब प्रॉफिट आएगा तो एप्रोप्रिएशन अकाउंट पूरा बनेगा, तो फिर करंट अकाउंट में ट्रांजेक्शन जाएंगे. देन करंट अकाउंट के बाद ये कहां जाएगा? कैपिटल में जाएगा. इंशाल्लाह मैं कराऊंगा. फिलहाल मैं अभी ब्रॉड डाउन पर हूं. सर हैज डन द फोर ट्रांजेक्शन. दो कैपिटल अकाउंट लिख दिए, दो करंट अकाउंट लिख दिए. ड्रॉइंग्स, तो टोटल ड्रॉइंग्स निकाल लीजिए. 15 plus 500 15 500 10,000 and 630 16 300. तो ड्रॉइंग्स आर टू बी डेबिटेड इन करंट अकाउंट. काइंडली रिपीट. ड्रॉइंग्स आर टू बी डेबिटेड इन current account. 15,500, look at the current account. 15,500 and 10,630, they are to be on the debit side. I am taking out the trial balance. main trial balance ke items seedhe put kar raha hu. Premises are non current assets. 50,000, they are not to be depreciated in this question, so we are putting it directly in net book value. Then inventory, opening inventory 75,000 here. Fixtures and fitting 15,000. Fixtures and fitting 15,000. Minus कर दूंगा तो मेरे पास 10,500 आ जाएगा. Next I have purchases and purchases return 380 and 12. Kindly solve it. 380 में सबको प्लस माइनस कीजिए, क्या आंसर आ रहा है? 368. काइंडली सॉल्व. 380,000 प्लस 3,000 माइनस 500 एंड माइनस 630. Others kindly verify. 381870. Kindly verify again from your calculators. After purchases and purchases return, we have the bank balance 31600. 31600. Sales return and sale 508 and 6. Here is a place 508 and 6. It become 502. Next we have receivables 52400. Then payables 33,300, जिसमें हमें add करना है 3,000. It makes it 36,300. Kindly check. 3,000 was purchase invoices which had not been recorded. Transaction number 2 थी. Transaction number 2 में purchases थी, invoices जो हमने record नहीं की थी, तो हमने 33,300 में add कर दिया. Carriage inward 21,500. Carriage inward 21,500. Carriage outward 3,000. Carriage outward 3,000. Staff salaries 42,000. Kindly add 900. 42,000. So simply 42,900.
Commission income, we have done 10,000. Okay. Office expenses, 7,500. Kindly minus. No, directly. 7,500 are office expenses. Office expenses. Doubtful debt done. Advertisement 5,000. Advertisement 5,000. Discount received, another income 1,000. Next, discount allowed. Bad debts, both are expenses, 1,200 and 1,400. Discount allowed and bad debts. Business raised 2,800. 2,800 minus 200 is 2,600. Accumulated depreciation we already done, 4,500. That's all. Calculators, tell me cost of sales. Cost of sales. ये पूरी कैलकुलेशन होगी. इस पूरी कैलकुलेशन का आंसर मुझे चाहिए. ये बॉक्स बनाने नहीं है, मैं सिर्फ समझाने के लिए बना रहा हूं. ये एरोज आपने बनाने नहीं है, ये मैं समझाने के लिए बना रहा हूं. जी, कॉस्ट ऑफ सेल्स. कॉस्ट ऑफ सेल्स थ्री सेवन जीरो. काइंडली वेरीफाई अदर्स. ऊपर से ये माइनस होगा. कैलकुलेटर्स, वन जीरो थ्री सिक्स थ्री जीरो. अदर इनकम्स ऐड होंगी, एक्सपेंस का टोटल बाहर आएगा यहां पर. काइंडली कैलकुलेटर्स, एक्सपेंसेस का टोटल निकाल लें. मुझे एक्सपेंसेस का टोटल चाहिए. तमाम एक्सपेंसेस का टोटल मुझे चाहिए. Expense total 6,5,500. Expense total 6,5,500. Kindly solve and get the profit. 49130. Kindly verify everyone. 49130 is the profit of this partnership question. First full-fledged question on financial statement of partnership. 49130. Now we are going to drag it. We are drag it to here. 49130 to our appropriation account. This is not owned by one person. It is not a sole trader. It is owned by more than one person. Partnership. So the profit is to be shared between partners according to their agreement. According to their एग्रीमेंट के तहत हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, सैलरीज एडजस्ट करनी है. नाउ द रेजिडुअल प्रॉफिट 18380 विच आर टू बी शेयर्ड हाफ हाफ. कैलकुलेटर्स 9190.
तो टोटल 18380, ये सारा का सारा प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट हो गया पार्टनर्स में। एग्रीड, होल प्रॉफिट इज टू बी डिवाइडेड बिटवीन पार्टनर्स एज पर देयर एग्रीमेंट। अगर एग्रीमेंट में सैलरी है तो सैलरी आएगी, वरना नहीं आएगी। एग्रीमेंट में अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है तो आएगा, वरना नहीं आएगा। नाउ एप्रोप्रिएशन अकाउंट 100% ट्रांसफर टू करंट अकाउंट। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग 8,000, 4,000, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग 8,000 and 4,000, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, सॉरी इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग 750, 500, 750, 500, सैलरीज ऑफ पार्टनर 12 and 8, 12 and 8, द प्रॉफिट शेयर 9190, 9190, 9190। अब क्या करूंगा सर? बेटा सबर कर लो थोड़ा, बड़ी साइड को प्लस करो, छोटी साइड को माइनस। पहले बड़ी साइड डैश करो, कौन सी है सर? क्रेडिट वाली भरी है, तो क्रेडिट को पहले टोटल करो, क्रेडिट को पहले टोटल करो, क्रेडिट जेड का टोटल बताओ, जेड का 31190। बोल तो दें क्या बात है। माइनस कर दें 15,500 and 750, 14940 बैलेंस। क्रेडिट डाउन, बैलेंस ब्रॉट डाउन। जल्दी चलाइए, जल्दी चलाइए कैलकुलेटर्स। एम, एम की कौन सी साइड बड़ी है सर? एम की भी क्रेडिट साइड बड़ी है, 21190, 21190। बड़ी साइड में से छोटी साइड को माइनस कर दो कैलकुलेटर्स। जल्दी जल्दी जल्दी, दिस इज 9460। सब मेरे साथ हैं? इनकम स्टेटमेंट सेम, प्रॉफिट निकला, प्रॉफिट प्रॉफिट पार्टनर्स में, उसके बाद करंट अकाउंट में ट्रांसफर हो गया। अब सबको सॉल्व करने के बाद हमारे पास ये बैलेंस आ रहे हैं एंड में। ये किसके बैलेंस हैं? करंट अकाउंट के। कौन से बैलेंस हैं ये? क्रेडिट साइड। बैलेंस किस साइड पर आ रहे हैं जल्दी बोलो? डेबिट पर आ रहे हैं, क्रेडिट पर आ रहे हैं? ब्रॉट डाउन। तो ये प्लस होगा या माइनस होगा? प्लस। Look it, look it, look it carefully. I'm going to statement of financial position. I'm going towards statement of financial position. I'm taking them here. Which balance is 14940 for Z, 14940, and for M 9460. Calculators, take the sum of current accounts. Take the sum of current accounts. 24400. Calculator नहीं चल रहा तुम लोगों का, calculator कब चलेगा? Add them. 174400. Take the sum, take the sum. Equity part पहले कर लेते हैं, ये सब प्लस हो जाएंगे। जल्दी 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 एड 211, ऊपर आ जाओ। नॉन करंट एसेट का सम करो, करंट एसेट्स का सम करो, करंट एसेट्स का सम करो, करंट एसेट्स का
15 1100. Kindly इन दोनों का सम करो, करंट एसेट और नॉन करंट एसेट्स का सम करो. 211 211 211. बोले क्या बात है सर, ये भी बैलेंस आ गया. सर ये भी बैलेंस आ गया. हमने कंप्लीट क्वेश्चन किया है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का. पहले हमने इनकम स्टेटमेंट बनाई, इनकम स्टेटमेंट का प्रॉफिट, इनकम स्टेटमेंट का प्रॉफिट हमने ड्रैग करके एप्रोप्रिएशन पे ले आए. एप्रोप्रिएशन से हमने प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट किया अकॉर्डिंग टू द एग्रीमेंट. उस एग्रीमेंट के तहत पूरा प्रॉफिट, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, जितना जितना परसेंट बोलेगा, सैलरी कितनी बोलेगा, फिर प्रॉफिट शेयर हो जाएगा इस पर रेशियो. देन दीज आर ट्रांसफर टू द करंट अकाउंट. करंट अकाउंट क्या होता है सर? नेचर जस्ट लाइक अ कैपिटल अकाउंट. जो जो तुम पार्टनर को दे रहे हो, पार्टनर का बैलेंस बढ़ रहा है, क्रेडिट. प्रॉफिट क्रेडिट, सैलरी क्रेडिट, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्रेडिट. जिन चीजों से कम होता है, ड्रॉइंग्स डेबिट, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स डेबिट. फिर करंट अकाउंट क्लोज करने के बाद करंट अकाउंट बैलेंसेस विल ट्रांसफर टू द स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन. अगर क्रेडिट पे आ रहे हैं तो प्लस, डेबिट पे आ रहे हैं तो माइनस. सो दिस इज अ कंप्लीट क्वेश्चन. कंप्लीट क्वेश्चन है ये. क्वेश्चन के साथ आपके सामने सॉल्यूशन आ रहा होगा. क्वेश्चन के साथ आपका सॉल्यूशन आ रहा है. पूरी दोनों मेन स्टेटमेंट्स मौजूद हैं और इनके बाद नीचे दोनों एप्रोप्रिएशन और करंट अकाउंट मौजूद है. आज के लिए इतना काफी है. थैंक यू वेरी मच. डू प्रैक्टिस इट एट होम. अल्लाह हाफिज. टेक केयर.